ਸਰਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ बड़ा काम देगा। ये डॉक्टरों को जाने की जरूरत नहीं पैनी, बड़ा ही ज़बरदस्त नुस्खा। तो की करना मेरे दोस्तों, आपने 10 गिरी ले लेनी बादाम दियाँ, 10 गिरियाँ बादाम दियाँ ले लेनिया ने और 5 छुहारे ले लेने। 10 गिरियाँ बादाम दियाँ ले लेनिया ने और आपने 5 छुहारे ले लेने। बिल्कुल साफ छुहारियां की गुठली कट के आपने देख लेना कि वो अंदर ना कोई कीड़े वगैरह ना हो, साफ कर लेना चंगी तरह। तो नाल ही आपने गुड़ के नाल ही छुहारे के नाल गुड़ ले लेना, 2 डलियाँ छोटिया छोटिया जी। और गुड़ दोस्तों अपने लेना भी जोड़ा देखने के बिल्कुल आपको इदा लगे भी वधिया नहीं है, ब्लैक या गुड़ हो। तो तिन्ने चीज़ों आपने किसी भी चीज़ के मामदस्ते वगैरह के कुंडी के पा के कुट लेना। कुट के तिन्ने चीज़ों आपने 1 गिलास या 1.5 या 2 गिलास, 2 गिलासां दे विच